हाय फ्रेंड, गुड आफ्टरनून। अभी मैं आ रहा हूँ एक वाटरफॉल जिसका नाम है स्प्रिंग वाटरफॉल झरना। पहले तो देखा नहीं, अभी जाके देखते हैं कैसा है। आप लोग को अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। तो इधर पास में ही है। वो पीछे साइड जो दिख रहे हैं ना, उधर रास्ता है, उधर हाईवे NH66 पणजी टू मडगांव जाता है। अभी ये रहा, इधर है वाटरफॉल। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ओके, लेट्स गो। भाई बारिश का मौसम है नहीं, तो पानी इतना शायद कम आता होगा। कितना लोग आते हैं क्या है वो भी उधर जाने के बाद पता चलेगा। बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ देखने के लिए। ये तो बंगला जैसे लग रहा है। कोई इधर रहता नहीं शायद। इधर रास्ता है जाने के लिए। एकदम पूरा जंगल ही जंगल है। वो जो रास्ता दिख रहा है ना, उधर ही शायद ये पूरा इधर का व्यू है। उधर भी एक रास्ता है। कपड़ा वाटरफॉल को जाने के लिए रास्ता है ये। अभी पहुंच जाऊंगा। आज संडे है, इतना उसमें पानी अभी आ नहीं रहा, इसकी वजह से शायद इधर इतना भीड़ नहीं है। नहीं तो आप सबको पता ही है वाटरफॉल में कितना भीड़ रहता है, कितना लोग आते हैं एंजॉय करने के। ऊपर का व्यू पूरा जंगल ही जंगल है। ये आफ्टरनून का टाइम है। चलो नीचे चलते हैं, देखते हैं। उधर तो है 5-7 लोग नहा रहे हैं सब लोग। चलो मैं आपको ले चलता हूँ। इधर से पानी गिर रहा है। इतना पानी अभी है नहीं, बारिश के मौसम में इसमें ज़्यादा पानी आता है।
वो है वाटरफॉल। बारिश मौसम में है, नहीं तो अभी इसमें इतना पानी है नहीं। बारिश में इसमें ज़्यादा पानी आता है। इसमें 2-3 लोग हैं, उन लोग नहा रहे हैं, पानी कम है। बट अच्छा है, बारिश के टाइम इधर आए तो अच्छा रहेगा। नाम है स्प्रिंग वाटरफॉल, वेरना, गोवा। ये रहा रास्ता। टूरिस्ट लोग भी इधर आते हैं, सब लोग इधर देखने के लिए। बट इसमें इतना पानी है नहीं, तो लोग भी आए हैं इधर देखने के लिए। मैं भी आया, थोड़ा शौक लगा, पानी कम है ना। लोग आए हैं, अभी उधर से देख रहे हैं, इतना पानी नहीं है, तो लोग सोच रहे होंगे जाएंगे कि नहीं। पूरा जंगल ही जंगल है, और नीचे एकदम खाई है, और उधर से पानी आता है। ये रहा इधर का रास्ता है वो। अभी टाइम हुआ है 3। इधर का ये पूरा व्यू है। चलो चलते हैं, बहुत हो गया। वाटरफॉल से मैं जा रहा हूँ, उधर आगे रास्ता। पूरा जंगल ही है।
ये रहा जाने के लिए रास्ता। ये सीधा जाएगा केसरवाल गार्डन। उसके पास ये NH है, NH66। इधर से राइट साइड गया तो मडगांव, सॉरी लेफ्ट साइड गया तो मडगांव, राइट साइड गया तो पणजी, और थोड़ा आगे जाके सीधा गया तो वास्को ड गामा सिटी। बारिश के टाइम इतना अच्छा है, अभी के लिए तो इतना खास नहीं। गोवा ओके फ्रेंड, बाय। अब जब इधर नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो आप लोग को इधर का दिखाऊंगा। नेक्स्ट टाइम ना मैं बारिश के टाइम में आऊँगा ताकि पानी ओके चलो चलते हैं। ओके ये रास्ता जाने के लिए टूरिस्ट लोग जा रहे थे। इधर पास में ही रहता हूँ।